अब देखिए किसने चश्मा लगा के एकदम मार रहा है एकदम गजगजा के। इधर दिखा रहे मुख हीरो जैसा दिख रहा है ओल्डिंग मैन। रामू गैरेज में आपका स्वागत है। बाइक का डॉक्टर ठीक है। इसका आज बैंड पाइप लगाएंगे। बैंड पाइप के साथ टूट गया है स्प्लेंडर प्लस। तो बने रहिए मेरे वीडियो में। सब कुछ इसको ग्राइंडर से काटते हैं दोस्तों आराम से। और ग्राइंडर चलाना बहुत मुश्किल का काम है, बहुत सावधानी से चलाना पड़ता है, नहीं तो क्या होता है कि प्लेट छिड़क के आँख में कहीं भी लग सकता है। इसलिए आप लोग ग्राइंडर को संभाल के ही चलाएं। तो थोड़ा ओवर कटिंग हुआ था तो इसको थोड़ा घिस घास के प्लेन कर दिया। बैंड पाइप लगाने से पहले इसको फिट कर लेना चाहिए, उसके बाद नाप करके काटना होगा। इसका सेंटर पॉइंट मिला रहे हैं और उसके बाद बढ़िया से सेंटर करके इसको नापना पड़ता है, तब जाके होता है। मार्कर पेन से मार्कर पर से स्केच कर लिए ताकि मुझे काटने में और इसका ये करने में कोई दिक्कत ना हो। तो मार्कर से स्केच कर दिए, उसके बाद काटेंगे छोटा पाइप को। चलिए काटते हैं इसको भी, खोलते हैं फिर। छोटा पाइप को एक बार फिर से खोलना पड़ेगा। चलिए छोटा पाइप को खोलते हैं और खोलने के बाद छोटा पाइप को ग्राइंडर से घिसाई करते हैं और काटते हैं इसको। चलिए कटाई हो गया है, इसको थोड़ा सा घींच लेते हैं चारों तरफ। देखने से क्या होगा कि एक बराबर हो जाएगा। तो बंद करते हैं ग्राइंडर को, फिर से एक बार मापी करके लगाते हैं। इसको सेंटर मिला के मार दिए कर रहे हैं। तुम मार देना ये होल्डिंग करा लिया दोस्तों। अब इसको फिटिंग करते हैं। कैसा फिटिंग हो रहा है देखिए आप लोग भी। अंदाज से ही करा लिए, खाली मार के होल्डिंग करा लिए। ऐसे तो नहीं कराना चाहिए, लेकिन ऐसे ही आगे अंदाज हो जाता है, जितना ही काटने से लग जाएगा। चलिए चलते हैं, लगाते हैं। आराम से फिटिंग हो जाएगा, कोई दिक्कत होगा नहीं। नाट को टाइट कर लिया, इधर ऊपर करके लगा देंगे, हो जाएगा आराम से। ये हो रहा है लेकिन हो जाएगा। ये फाइनली हो गया दोस्त। बैंड पाइप लगा दिया, अब आवाज़ इसका ठीक आने लगा। मानो स्टार्ट मान। देख सकते हैं अच्छा। थैंक यू। इसी तरह वीडियो मिलता रहेगा। बढ़िया अगर लगे वीडियो तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो करिए।